दोस्तों, आपने इस दुनिया में बहुत से वॉल्केनोज देखे होंगे जिनमें से रेड लावा निकलता है। लेकिन क्या आप जानते हैं इस दुनिया में एक ऐसा भी वॉल्केनो है जिसमें ल्यूमिनस ब्लू फायर निकलता है। ऐसा ही एक वॉल्केनो इंडोनेशिया में पाया जाता है जो कावा लीजन के नाम से मशहूर है। इस वॉल्केनो में रेड लावा के बदले ल्यूमिनस ब्लू फायर निकलता है। क्या आप ये जानते थे? कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा। और इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिलने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, शेयर कर सकते हैं, लाइक कर सकते हो। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में।